डॉक्टर साहब, जयराम जी की। जयराम। कितने से आए? इतने से आए। अरे मेरा मतलब है कौन गांव से आए? मड़वाई गांव से आए, मड़वाई। अच्छा, मड़वारी के आओ। क्या तकलीफ है? गले में क्या मुंह बंद कर रहे थे? कपड़ा लगा लिया करे बिल्कुल। गले में खराश है, हो रही खराश है। अरे तो खराश है हो रही है, सबरी खराश है। चलो कपड़ा लगाओ। रुमाल कहाँ है तुम्हारा? रुमाल नहीं ले? रुमाल नहीं है। चलो दूर बैठो। हाँ, मुंह पे हाथ डाल लो। कोई बात नहीं, हम तो हैं। ये पीवी वाली दवा है, समझ रहे? इको ढक्कन खोल के सवेरे 1 चम्मच पीने हैं, दोपहर के 1 चम्मच पीने हैं और रात के सोते वक्त 1 चम्मच पीने हैं। जो ध्यान रखियो, या दवाई तुम्हारी खराश पिलाने हैं आए, समझ रहे? ठीक है डॉक्टर साहब, 1 चम्मच सवेरे पी लें, 1 चम्मच दोपहर को पी लें और 1 चम्मच शाम को पी लें। वेरी गुड। लेकिन डॉक्टर साहब एक दिक्कत तो है। दिक्कत? कौन सी दिक्कत है तुम्हें? दिक्कत क्या है डॉक्टर साहब कि हम आए थे तो 2 ही चम्मच हैं। अरे क्या कैसे कैसे लोगों से पाला पड़ जाता है।